जब कहीं पे कुछ नहीं भी नहीं था, वही था, वही था, वही था। वो जो मुझ में समाया, वो जो तुझ में समाया, वही वही माया। अस्सलामुअलैकुम जी। आई एम अली अहमद राजा, स्टूडेंट ऑफ यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर इस्लामाबाद कैंपस। खैर अब इसका नाम चेंज हो चुका है, इबादत इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी हो चुका है। सो हम अभी भी यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर के स्टूडेंट हैं। तो आज हमारा ऑफिशियल टूर जा रहा है यहाँ पे एडवेंचर क्लब का, अम्ब्रेला वाटरफॉल सजी कोट, यहाँ से अबाउट 95 किलोमीटर्स दूर है। अभी बसेस वगैरह रेडी हो चुकी हैं। 6 बजे निकलना था, लेकिन एज यूजुअल पाकिस्तान की टाइमिंग किस तरह से होती है, अगेन वी आर लेट, 20 मिनट लेट हैं। अभी बस निकलेंगे और मिलते हैं आपको नेक्स्ट स्टॉप के ऊपर। सो I'm messed up in the worst way. Don't feel like I could take on the world and make it better. What good could I do if it's not with you? Why does it hit me the hardest when I'm off my bed and I'm feeling strange already? Why do I miss you the most when I'm feeling afraid? Do you feel the same? पानी पिया जा रहा है। What a beautiful place to have some water. I'm trying my hardest to find silver in clouds, pinning them down and find it. It's useless, 'cause you come to mind at the worst of times. फाइनली जी हम लोग अम्ब्रेला वाटरफॉल पहुंच चुके हैं और यहाँ पे पार्किंग एरिया है, यहाँ पे गाड़ियाँ खड़ी की हैं और यहाँ से पैदल नीचे जाना पड़ेगा। चले फिर चलते हैं। तमाम स्टूडेंट्स यहाँ पे इकट्ठे हो रहे हैं और ये अली आ चुके हैं, एडवेंचर क्लब के असिस्टेंट वाइस प्रेसिडेंट। अली, कैसा रहा आपका टूर? अभी तो थोड़ा सा हेक्टिक हो रहा है बिकॉज अभी सारे स्टूडेंट्स को मैनेज करना है। अच्छा, अभी आगे क्या होता है, असल एडवेंचर तो भी नीचे जा रहे हैं, Yes. ऊपर इन्हें कुछ नजर नहीं आता। एब्सोल्युटली, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत कमाल अरेंजमेंट यार, मजा मैनेजमेंट अच्छी थी। बहुत ही मजेदार। चले, मैं तो नेक्स्ट वीक प्लान कर रहा हूँ कि एडवेंचर क्लब। इट्स नॉट द इजीएस्ट ऑफ द ट्रैक्स और बड़ा मुश्किल रास्ता है।
है मोमिन की नई शान नई यान, गुफ्तार में किरदार में अल्लाह की बुरहान। हर लहजा है मोमिन की नई शान नई यान, गुफ्तार में किरदार में अल्लाह की बुरहान। हर लहजा है मोमिन। से जाके कुछ पूछते हैं। बाकी लोग तो इधर गए, कोई उधर है, कोई इस तरफ। कैसे जा रहा है आपका टूर? जाइए आप वहाँ से नीचे आते हैं क्या मेरे को अच्छा फील हो रहा है। अभी आज पहले टूर में आपको बहुत बड़ा क्लास में साथ में होता है। किसी ट्रिप वगैरह में जाते हैं तो वो साथ में चढ़ाई की बात कर रहे हो, वैसे हमारी गाँव सर चढ़ाई वगैरह बहुत बड़ी है, डिफिकल्ट कुछ नहीं है कि तो अच्छा है। बाकी हेलो, आप तो बेसिकली बिलोंग करते हैं मुल्तान रीजन से, तो इनको तो वहाँ पे इस तरह की फैसिलिटीज नहीं मिलती। ये कैसे? पहला एडवेंचर है मेरा ट्रिप के साथ और बहुत मज़ा आ रहा है। एक दफ़ा ऐसे वाटरफॉल पे आया हूँ मैं, तो आते वक्त तो बहुत आसानी है, लेकिन जाते हुए लेट्स सी के क्या क्या फर्क होता है के साथ। और हमारे साथ मौजूद है Unported और नाइट बेहतरीन। मैं कहता हूँ ये कुदरत का नाइट बेहतरीन तोहफा है। मैं यहाँ आने वाले जो प्लान कर रहे हैं यहाँ आने के लिए डेफिनेटली यहाँ आए और बहुत ही मज़ा आता है यहाँ और आके एंजॉय करें। बहुत ज़्यादा यहाँ आए, घूमना है और एंजॉय करें। जैसा आगे हमें अब चलते हैं और यहाँ पे जाके खाना खाते हैं। स्टूडेंट्स हो रहे हैं, जाना भी हमने वहाँ पे बिल्कुल ऊपर है टॉप पे, आप देख सकते हैं यहाँ पे। एंड बहुत मज़ा आया कि यहाँ पे बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हमारा गया इंशाल्लाह। नाइट दिन मेरे कहते हैं बहुत अच्छा मज़ा आया। लास्ट
बाद हम यहाँ पे पहुँचे थे खाना खाने के लिए, लेकिन जब खाना स्टार्ट किया तो लाइट चली गई, जिसकी वजह से उसकी कवरेज नहीं हो सकी। तो इस ट्रिप के लिए अल्लाह हाफिज़, गुड बाय, अनटिल वी मीट नेक्स्ट टाइम, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, सी यू।